असलकुम आज की गुफ्तु कुछ दूसरे अंदाज की है आज रफ्तार डॉट कॉम पर शब्बर जैदी साहब इंटरव्यू दे रहे थे मेहमान थे और फैसल साहब जो है वो होस्ट थे मेज़बान थे शब्बर जैदी साहब बहुत ही अपनी फील्ड के पढ़े लिखे इनतहाई काबिल फ़र्द हैं और इससे पहले भी कई मरतबा उनके इंटरव्यू सुन चुका हूँ उनसे इख्तलाफ का हक़ हाँ हर किसी को हासिल है आप भी कर सकते हैं मैं भी कर सकता हूँ जो कुछ उन्होंने बात की जिस तरह बात की हर इंसान का एक तो वो इलम है जिस जिसका वो मास्टर है एक मुसलमान होते हुए भी हम सब मुसलमानों के पास कुछ ना कुछ इलम है तो गौर से देखना चाहिए कि असल उस शख़्स की फील्ड क्या है और उसके बाद अगर वो किसी मौजू पर गुफ्तु करता है तो उसी उसी तरह हमें उसे देखना चाहिए आ, रफ्तार डॉट इस चैनल का नाम है फैसल साहब मेज़बान थे और तमाम गुफ्तु के बाद जो उन्होंने उनवान देकर इसे यूट्यूब पर डाला है वो गालिबा उन्हें जेब नहीं देता था ये एक तंजिया किस्म का उन्होंने उनवान दिया है उसे जो एज ए मेज़बान उन्हें जेब नहीं देता था गुफ्तु का आगाज़ इस तरह हुआ कि उन्होंने पूछा ये देखिए ये सब गुफ्तु जैदी साहब की है और मैं अपने अल्फाज में जो है वो आप तक बयान कर रहा हूँ इसमें जगह हो सकता है कि मैं अपनी तरफ़ से भी कोई चीज़ ऐड करूँ ना अगर आपको देखना हो तो ये एक घंटे और पंद्रह मिनट का इंटरव्यू है इसे आप बड़ा-बड़ा कर भी देख सकते हैं सबसे पहला उन्होंने सवाल किया कि ये जो आठ दस फ़रवरी को इलेक्शन हो रहे हैं आप क्या समझते हैं कि इससे कोई तब्दीली आ जाएगी जैदी साहब ने कहा कि इससे पहले भी जो इसम्बलियाँ आई हैं उनमें यही लोग आते रहे जो अब आ जाएंगे पहले भी देखिए वही तीन सौ ढाई सौ तीन चार सौ पाँच सौ आदमी हैं सूबाई इसम्बली के और कौमी इसम्बली के कुछ अर्से एक जमात में होते हैं कुछ अर्से दूसरी जमात में होते हैं जब वहाँ से निकलते हैं यहाँ जाते हैं यहाँ से निकलते हैं वहाँ चले जाते हैं तो इस दफ़ा भी यही होगा वो कहने लगे कि बशमूल पीटीआई के अरकान के भी तो उन्होंने कहा कि हाँ देख लीजिए कि अब अब जब अगर इमरान ख़ान को कुछ हो जाता है तो कितने कौमी इसम्बली और सूबाई इसम्बली के अरकान हैं जो सड़क पर उनके लिए आएंगे और ये तो मैंने और आपने भी अपनी आंखों से देखा कि इमरान खान पर जब सख्त वक्त आया अलहदल्ला वो एक मुजाहिद की तरह खुद तो खड़ा हुआ है और शबर जैदी साहब ने उनकी तारीफ़ की कि वो मेरे दोस्त हैं बहुत मुखलिस हैं मुल्क में इनसे नेक और ईमानदार कोई सियासी लीडर तक आया नहीं मगर बाद में उनकी राय थी जो वो देते रहे तो उनका कहना ये था कि कितने के कौमी और सूबा इसम्बली के लीडर हैं वो मेंबर्स हैं जो उनके साथ निकलेंगे और ये तो हमने और आपने भी देखा कि जैसे ही खान साहब पर सख्त वक्त आया तो वो मंबर जो तीन साल साढ़े तीन साल से कौमी इसम्बली के मम्बर थे उनके क्या क्या थे उनके साथ एक ही धमकी में उन लोगों का क्या हुआ छोड़ के भाग गए तो उनका कहना ये था कि अब भी ऐसे ही लोग आ जाएंगे और फिर उन्होंने जो बहुत पते की बात कही वो ये कही कि देखिए हमारी इसम्बली में जो भी लोग आते हैं ये जागीरदार हैं सनतकार हैं ये मराहत याफ्ता तबका है इनमें से बहुत से वो हैं अक्सरियत का उन्होंने कहा कि इनके टैक्स रिटर्न भी नहीं भरे जाते इनमें तो मुलाजमत करने वाला कोई शख्स है ही नहीं तो ऐसे लोगों के आने या जाने से इस मुल्क की पिसी हुई आवाम की क्या तब्दीली आएगी उनके लिए ना इन लोगों को क्या पता कि गरीब का मसला क्या है एक हज़ार पंद्रह सौ रुपये की नौकरी करने वाला जिसे दिहाड़ी पंद्रह सौ रुपये मिल रही है वो शख्स किस तरह जिंदगी गुजार रहा है इनमें से किसी का भी मसला नहीं है ये ये इसम्बलियाँ इसी तरह बनती रहें इसी तरह ही जो है वो मेंबर आते रहेंगे सब करोड़पति होंगे अरबपति होंगे करोड़ों रुपए की गाड़ियों में आते हैं ये लोग आवाम को कहने लगा कि सोचें आप खुद जरा कभी कराची में जाकर जो है ये जरदारी का बेटा है क्या नाम है इसका उसका घर देखें मैं अपने किलों की तरह ऊंची दीवारें हैं इनकी नहीं ये ये अवाम की आंखों से इतने छुपे हुए हैं तो ये अवाम का क्या दुख करेंगे ये ऐसे उसने कहा कि रायबण में जाकर देख लीजिए वहां पर चेक पोस्ट लगी हुई है अंदर जाने के लिए ना तो ये तो लोग वही हैं इसी तरह चलता रहेगा ये हाँ, कहा तब्दीली अगर लानी है आपको तो जरा गवर्नर हाउस का साइज बदल दीजिए सिर्फ गवर्नर हाउस की बात की और आगे निकल, निकल गए वो और मैं यहां अपनी बात एड करता चलूँ आप में आप देखिए एक गवर्नर हाउस है कितने एकड़ों में फैला हुआ है वो उसमें उस गवर्नर के बीवी बच्चे होंगे सिर्फ उससे नीचे अपने वजीर अजम हाउस को छोड़िए वो उनकी ज़रूरत है वो प्रोटोकॉल है उनकी सिक्योरिटी लाजमी है एक मलक के सरबरा हैं वो गवर्नर हाउस दे दिए चारों सूबों में फिर कश्मीर में जाइए गिलगत में जाइए उससे नीचे आइए आप ये जो हकूमत फ्राहम करती है हकुमत वक्त ये हकूमत वक्त फ्राह्म करती है गवर्नर हाउस देखिए आप कमिश्नर हाउस को देखिए पूरे हाउस में पूरे पाकिस्तान में कमिश्नर कमिश्नर हाउसेस को देखिए ऊंची ऊंची दीवारें हैं बाड़े लगी हुई हैं, ऊंचे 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 गेट्स लगे हुए हैं अंदर अंदर कमिश्नर उसके बीवी बच्चे होंगे कितनी सिक्योरिटी होती है इन सब जगहों की जहाँ मैं नाम ले रहा हूं आपके साथ कमिश्नर के बाद डिप्टी कमिश्नर है आईजी पुलिस है डीआईजी पुलिस है एसपी पुलिस है डीएसपी पुलिस है और सबसे आखिर में आके ऐसे जो होता है इन सब घरों की सिक्योरिटी होती है इन सब घरों की संभाल के पैसे होते हैं जो अरबों रुपए सालाना का खर्च है ये लोग जब आवाम से कटकर इन महलों में रहेंगे कि सोते हुए भी उनके लिए दस दस पंद्रह पंद्रह पुलिस ऑफिसर और जवान गने लगे हुए पहरे दे रहे हैं क्यों ये आवाम के खादिम मेरे भाइयों मेरे अजीजों किस तरह हो सकते हैं ये जो आवाम से कट कर रहते हैं वो आवाम के खादिम किस तरह होंगे वो क्यों चाहेंगे कि निजाम बदला जाए सोचिए जरा आप शब्बर साहब जैदी साहब सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं कि इन लोगों से इस सिस्टम के होते हुए किसी भलाई और खैर की तो अबस है ना मुमकिनत में से है ये क्योंकि सिस्टम इनको परवान चढ़ाता है इनको तहफम करता है इने देता है, ये पसंद नहीं करेंगे कि इनसे छीन जाए और करें आप ना इस अमेरिका का पिछली दफा एक रिपोर्ट थी कि जब बाइडन नाइव सदर था हर शाम को व्हाइट हाउस से निकलकर ट्रेन लेकर वही ट्रेन जिसमें सारे दूसरे लोग भी सफर कर रहे होते थे सिक्योरिटी के चंद एहलकार होते थे और उनके हाथों में खुली हुई गने भी नहीं होती थी कभी हमारे गवर्नर को हमारे आईजी पुलिस को और और असम्बली के मेंबरों को कौमी असम्बली के मेंबरों को अरे भाई इनके बीवी बच्चों को जब घर से निकलते हैं सिक्योरिटी के डाले सर्च लाइटों के साथ दस दस पंद्रह पंद्रह इनके बीवी बच्चों की हिफाजत के लिए निकलते हैं ये अरबों रुपए का खर्च मेरी और आपकी जेब से टैक्स जाता है उससे अदा होता है ये आप सोचते हैं कि ये ये इस सिस्टम को बदलने देंगे इस निज़ाम को बदलने देंगे ये नहीं बदल सकता कितनी इसम्बलियों के इंतजाम कितनी इसम्बलियों के मेंबर तब्दील हो जाए जैदी साहब की इस बात से कौन इख्तलाफ़ कर सकता फिर उन्होंने कहा कि तब्दील करना है तो मेरे भाइयों सिस्टम को तब्दील करें तो मेजबान ने पूछा कि क्या हो सकता है उसने कहा हो ही सकता है कि अंदाजा लगा दें, अभी जिसको आप कहते हैं कि जिनका अमल दखल है उन अमल दखल को भी लीगल कर दीजिए आप बैठ जाइए उनके साथ यह नामुमकिन है कि आप उस ताकत को इससे बाहर निकाल सकें जिस तरह दुनिया के दूसरे सिस्टम है इसी तरह यह पाकिस्तान का सिस्टम है या तो अपने आप में सारी पार्टियां क्यों नहीं मिल जाती ने कहा, आप जमहूरियत जमहूरियत की बात करते हो और फौज के खिलाफ जब बोलते हो जब हुकूमत से निकले हुए होते हो सबके लिए कहा उन्होंने जब हुकूमत में होते हो तब आप कहते हो कि इदारा और हुकूमत एक पेज पर है क्यों कहते हो उस वक्त क्यों नहीं कहते हो कि इदारे में काम करने वाले इस इस मुल्क के जो है मुहाफिज़ जो है वो मुलाजिम भी हैं कोई नहीं कहता फिर फरमाया कि ये जो ये जो दो ढाई साल से बात चल रही है इसमें सिवाय एक पार्टी के जिसको किसी तरह भी निकाला जो भी निकाला सही निकाला मालूम है ज़्यादती हुई हमें और कौन है जो ये कहता है कि अब हम अगर आ गए तो किसी और का सियासत में दखल नहीं देने देंगे कहने लगे कि सुना किसी से पाकिस्तान के करोड़ आवाम जानते कोई नहीं कहता ये। और अब भी किसी भी सियासी पार्टी के किसी रुकन ने यह बात नहीं की जब अगर ये बात नहीं कही तो बैठ जाइए आप इन असम्बलियों के मेंबर तब्दील करने से कहने लगे मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों कुछ भी नहीं होगा ये चले जाएंगे इसी तरह के दूसरे करोड़पति अरबपति लोग आ जाएंगे गरीब की ज़िंदगी वही रहेगी रेडी वाला इसी तरह ज़िंदगी गुजारेगा आप आएंगे करोड़ों रुपए की बरात लेंगे ये महल ये डीसी हाउस ये गवर्नर हाउस इसी तरह आबाद रहेंगे और हम और आप हमारी औलादें इसी तरह मेहनत करते हुए अपने तंग दस्ती और दरमिया दर्जे के क्लास में जिंदगी गुजार के गुजर गुजर जाएंगे तब्दीली लानी है तो कहने लगे कि सच्चों का साथ दो हक का साथ दो इंसाफ का साथ दो कहने लगे किसने आज तक इमरान खान का भी नाम लिया ना कि किसने कोशिश की कि जो असल तब्दीली लानी है निज़ाम को तब्दील करने की जस्टिस सिस्टम को तब्दील करने की वाम तक उसका अदल पहुंचाने की किसने किसने बात की कर ही नहीं सकता कोई क्योंकि उनके हाथ में ही नहीं है ये वो सिर्फ इसमें इसम्बली में बैठ के बातें कर सकते हैं वो ये जब तब्दील होगा मेरे भाइयों मेरे और मेरे अजीज़ों जब जब अल्लाह का खौफ उन लोगों के दिल में पैदा होगा जो हमारी इसम्बली में आते हैं किसी भी पार्टी की तब्दीली से निज़ाम तब्दील नहीं होगा ये आज की बात लंबी हो जाएगी अगर लंबी हो तो मेरी अर्ज़ है आपसे कि इसे स्टाफ करके दो मरतबा या तीन मरतबा में सुन लीजिए ये बहुत ज़रूरी है आपका सुनना